दोस्तों, ये मिट्ठू खरगोश इस बिल्ली को डंडे से मारकर बेहोश कर देता है। फिर उसे अपने साथ घर ले जाकर पेड़ में बांध देता है और उसे काटने के लिए चाकू पी जाने लगता है। तभी उधर बिल्ली अपने भाई शेरू को फोन मिला देती है और सब बता देती है, और शेरू उससे पता पूछकर वहां पहुंच जाता है और मिट्ठू खरगोश को मार गिराता है। फिर अपनी बहन को बचाता है और मिट्ठू को चिकन बनाकर दोनों खा जाते हैं। गाइस, शेरू जैसे भाई के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना।